गुड इवनिंग फ्रेंड्स, मैं श्री राम माइनिंग स्टडी चैनल पर आप सभी को स्वागत करता हूँ। माइनिंग स्टडीज स्टे अपडेट योरसेल्फ एंड अदर्स, एन ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म फॉर एवरी माइनिंग इंजीनियरिंग स्टूडेंट। तो दोस्तों, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं अबाउट द माइन मशीनरी, जो हमारा मशीन्स माइंस में यूज होता है हमारा मिनरल्स को एक्सट्रैक्ट करने के लिए। तो आज हम उसी के ऊपर डिस्कस करने जा रहे हैं। तो तरह तरह के मशीनरीज होते हैं, तो ख़ास करके हमारा जो माइंस होता है वो डिवाइडेड होता है टू टाइप्स का माइंस में। एक होता है अंडरग्राउंड माइंस, दूसरा होता है ओपन कास्ट माइंस। तो फ़िलहाल के लिए आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं अंडरग्राउंड फेस मशीनरीज। तो अंडरग्राउंड फेस मशीनरीज में तो तरह तरह के मशीनरीज हम यूज़ करते हैं, जैसे कि ये वाला मशीन हो गया स्क्रैपर लोडर। This one is the scraper loader, and this one is the gathering arm loader. Gathering arm loader। और ये हो गया हमारा लोड हॉल डंपर, जो कि डंपिंग करने के लिए और एक जगह में गैदरिंग करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और ये है सीयर लोडर। और इसको कहते हैं हम रोड हेडर। ठीक है, तो इस तरह का कुछ बड़े बड़े मशीनरीज हम अंडरग्राउंड फेस मशीनरीज में हम यूज़ करते हैं। तो फ़िलहाल के लिए हमारा जो पहला अंडरग्राउंड फेस मशीनरीज है उसके ऊपर उसका नाम है इलेक्ट्रिक कोल ड्रिल। तो पहले आज हम इलेक्ट्रिक कोल ड्रिल के ऊपर डिस्कस करेंगे, जिसमें हम पहले पोर्शन में कंस्ट्रक्शनल फीचर्स के ऊपर डिस्कस करेंगे और उसके बाद सेकेंड पोर्शन में ड्रिल रॉड्स एंड ड्रिल बिट्स के ऊपर डिस्कस करेंगे। तो चलिए चलते हैं। आज का टॉपिक है व्हाट आर द कंस्ट्रक्शनल फीचर्स ऑफ द इलेक्ट्रिक कोल ड्रिल। सो दोस्तों, ये जो ड्रिल मशीन है ख़ास करके ये इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड है। मीन्स इलेक्ट्रिक के सहायता से ये चलता है। और इसको हम किस लिए यूज़ करते हैं ना, ख़ास करके जो सॉफ्ट रॉक होते हैं उसके अंदर ड्रिल करने के लिए और कोल सीम के अंदर ड्रिल करने के लिए हम इसको इस्तेमाल करते हैं। तो इन दोनों चीज़ों के लिए इसको हम यूज़ करते हैं। और अभी हम डिस्कस करेंगे कि इसका बनावट किस तरीके के है, किस तरीके से ये बना हुआ है और इसके अंदर क्या क्या कंपोनेंट्स लगा हुआ है, क्या क्या इसका बेसिक फीचर्स है, इसका पावर कंजप्शन कितना होता है, उन सभी चीज़ों के ऊपर अभी हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये जो पोर्शन दिख रहा है ये टेल एंड को, तो ख़ास करके इसको बोलते हैं फैन कॉल। तो इसके अंदर एक फ़ैन लगा हुआ रहता है, क्योंकि एक मशीन इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड मशीन है जिसके अंदर एक मोटर रहता है और ये मोटर बना हुआ रहता है हमारा इंडक्शन मोटर। इसको बोलते हैं हम इंडक्शन मोटर। ये जो इंडक्शन मोटर होता है उसको कूलिंग करने के लिए इस यहाँ के पीछे कोल्स के थ्रू एक फ़ैन को माउंट किया जाता है, जिसके वजह से अंदर की गर्म हवा को वेंटिलेट करके हमारे ड्रिल मशीन को ठंडा रखेगा। ठीक है, और ख़ास तौर पे हमारा जो ड्रिल मशीन होता है वो दो कैटेगराइज्ड में डिवाइड किया जाता है। दो कैटेगराइज्ड मीन्स इसको हम इसका बॉडी के मुताबिक, ये जो बाहर का बॉडी आप देख पा रहे हो ना, तो इस बॉडी को लेके इसको टू कैटेगराइज में डिवाइड किया जाता है। दो टाइप्स के होते हैं। ओके, तो अभी हम देख लेते हैं। देयर आर द टू टाइप्स। वन होता है CD1, जिसका नाम होता है CD1, और दूसरा होता है CD2। तो पहले जान लेते हैं कि इस
इस मशीन को कौन कौन से कंपनीज बनाता है। एक होता है AMC और एक होता है वोल्टास एक कंपनी होता है। तो खास करके ये दोनों कंपनी इस तरह का मशीन बनाता है। और MMMC खास करके ये CD1 एंड CD2 दो तरीके को मशीन को बनाता है। तो CD1 जो मशीन है तो वो बनता है स्टील से, मतलब उसका जो बॉडी होता है वो स्टील का बना हुआ रहता है, और इसका जो बॉडी है वो एल्यूमिनियम का बना हुआ रहता है। सो बेसिकली मेड अप ऑफ एल्यूमिनियम। ओके, तो इन दोनों के बॉडी के कैटेगराइज्ड को टू पार्ट्स में हम डिवाइड करते हैं। लेकिन इन दोनों चीज़ों के इस चीज़ का डिफरेंस के अलावा उसके अंदर जो हमारा इंडक्शन मोटर्स था, हमारा फ़ैन है, उसके अरेंजमेंट फंक्शनैलिटी सारे के सारे सेम रहते हैं। सिर्फ इसका बॉडी का आउटर बॉडी इज़ द डिफरेंट। ओके, सो इसके वजह से इसका वेट कितना हो जाता है, तो स्टील के हिसाब से ज़्यादा ही होगा। इट्स अबाउट 21.5 kgf इसका वेट रहता है। और एल्यूमिनियम का हो जाता है इट्स अबाउट 17.5 kgf। सो एल्यूमिनियम का जो बॉडी रहता है वो होता है 17.5 kgf। तो अभी इस दोनों पॉइंट को याद कर लो, क्योंकि अभी मैं जो चीज़ें आपको बता रहा हूँ डिटेल में, वो शॉर्ट क्वेश्चन भी आता है जब हम कुछ एंट्रेंस वगैरह देने के लिए जाते हैं। जिस तरह का हमारा ओवरमैन का हो गया कि और माइनिंग सदर में उनके वहाँ माइंस मशीनरी के ऊपर क्वेश्चंस आते हैं। तो जितने हम डिटेल में इसको याद रख सकते हैं उतना ही हमारे लिए बेनिफिशियल होगा। ठीक है, तो यहाँ पे जो इस तरह का प्लेट्स देख रहे हो ना, ऐसे फ्लैट प्लेट्स, इस तरह का क्यों बना हुआ रहता है ना, ये कूलिंग प्रोवाइड करता है। ठीक है, और ये है क्या है, ये है हमारा हैंडल ग्रिप, जहाँ से हम इसको पकड़ते हैं। ओके, तो शायद यहाँ से एक साइड में दिख रहा है इस तरह से, उसको दोनों तरफ है इस तरह का हैंडल ग्रिप होता है। अगर यहाँ पे आप समझ नहीं पा रहे हो, मैं आपको एक अच्छे से समझने के लिए दूसरा पिक्चर्स दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे देखो, एक्चुअल में ये रहा मशीन हमारा। ठीक है, यह रहा मशीन, जो कि हमारा इस साइड दो तरह के हैंडल लगा हुआ है, जहाँ से पकड़कर हम ड्रिल करने के लिए हमको आसानी होता है, जिसके थ्रू हम आसानी से ड्रिल कर पाते हैं। तो इन दोनों के हिसाब से एक होता है लेफ्ट साइड, दूसरा होता है राइट साइड। तो ख़ास तौर पे आपको समझने के लिए ये है हमारा राइट साइड का पिक्चर और ये है हमारा लेफ़्ट साइड का। तो यहाँ पे देख पा रहे हो ना, ये है हैंडल, ये है दूसरा तरफ का हैंडल। तो एक तरफ क्या है कि हमारा ये वाला पायलट स्विच यहाँ पे लगा हुआ है, पायलट स्विच, और इसको बोल सकते हैं हम ट्रिगर। और दूसरी तरफ है हमारा केबल ग्लैंड। ठीक है, दूसरी तरफ है हमारा केबल ग्लैंड। तो ये दोनों साइड में इस तरह का अरेंजमेंट रहता है, जिसके अंदर हमारा पावर सप्लाई केबल जाता है, और दूसरे तरफ हम स्विच को ट्रिगर करने से ये क्या होता है, रोटेट करता है, इस तरह से रोटेट करता है। तो ये बेसिकली क्या है ना, यह हमारा ड्रिल रॉड है। दिस वन इज द ड्रिल रॉड। तो
अगर आपको कुछ याद नहीं हो पाया है तो मैंने आपके लिए एक नोट भी प्रिपेयर करके रखा हुआ हूँ, जिसके अंदर मैं सारे के सारे के जो आपको बताए उसको मैंने पॉइंट आउट करवा दिया है। तो आप थोड़ी देर के लिए वीडियो को पॉज कर लीजिए और इस पॉइंट्स को नोट कर लीजिए। तो पहले हमने क्या पढ़ा कि यूज्ड फॉर ड्रिल होल इन कोल और सिमिलर सॉफ्ट रॉक। सो मैं इसको हाईलाइट करवा देता हूँ। तो कोल एंड सिमिलर सॉफ्ट रॉक को ड्रिल करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। सेकेंड पॉइंट आ जाता है क्या ना, इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड। दिस वन इज द इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड। देन कम्स टू द थर्ड पॉइंट व्हिच इज मैन्युफैक्चर्ड बाय द MAMC वोल्टास एंड चांद एंड को लिमिटेड। इन तीनों के कंपनी से ये चीज़ें बनाया जाता है। तो ख़ास तौर पे जो हम कोल्ड ड्रिल्स को डिवाइड करते हैं तो एक होता है CD1, दूसरा होता है CD2। सो CD1 को हम तीन चीज़ों में मतलब याद रखेंगे। CD1 इज़ मेड अप ऑफ स्टील बॉडी which is weight around 21.5 kgf. Then comes the CD2 has aluminum body, is carrying about the aluminum body whose weight is 17.5 kgf. The drill machine contains a squirrel cage induction motor। जो मैं आपको बोल रहा था ना, एक इंडक्शन मोटर इसके अंदर रहता है, तो इसको बोलते हैं स्क्वायरल केज इंडक्शन मोटर। तो यहाँ पे एक मेन चीज़ है, इट्स हैविंग अ फ्लेम प्रूफ केसिंग। इसके अंदर जो केसिंग हुआ रहता है, मतलब आप लोग यहाँ पर जो ये वाला केसिंग आप देख रहे हो ना, तो ये जो केसिंग का हिस्सा है तो खास करके फ्लेम प्रूफ रहता है। फ्लेम प्रूफ किस लिए, मतलब इसको हम अंडरग्राउंड माइंस के अंदर यूज़ करते हैं। तो हम सभी जानते हैं कि अंडरग्राउंड के माइंस के अंदर तरह तरह की फ्लेमेबल गैसेस रिलीज होते हैं, जिसके कारण एक्सप्लोजन होने के चांसेस रहता है। तो इसके वजह से हमारा डिवाइस और मशीन जितना फ्लेम प्रूफ रहेगा उतना हमारे लिए सेफ्टी रहता है। तो एक रहता है फ्लेम प्रूफ केसिंग के साथ 2 हैंडल ग्रिप्स। मैंने आपको बताया ना, राइट हैंड ग्रिप, लेफ्ट हैंड ग्रिप, सिमेट्रिकली दोनों तरफ 2 हैंडल ग्रिप्स रहता है। तो अंडर द राइट हैंडल ग्रिप, जो राइट हैंडल ग्रिप रहता है उसके अंदर रहता है स्विचिंग डिवाइस, जो मैंने बताया कि आपको ट्रिगर रहता है। अगर याद नहीं आ रहा है तो ये रहा उसका ट्रिगर, ठीक है। तो अंडर द लेफ्ट हैंड स्विच और लेफ्ट हैंड ग्रिप द केबल एंट्री इज प्लेस्ड, जहाँ से इलेक्ट्रिक केबल को पास किया जाता है। तो ये वाला है उसका उस वाला केबल। देन कम्स द फॉर रिमोट कंट्रोल ड्रिल इज फर्निश्ड विद अ सिंगल पोल पायलट स्विच। तो बेसिकली आपको जानने के लिए याद रखना होगा, इस डिवाइस को, इस मशीन को 2 तरीके से हम ऑपरेट कर सकते हैं। एक होता है रिमोट कंट्रोल, यहाँ पे देखो लास्ट थर्ड वन, एक होता है रिमोट कंट्रोल और एक होता है ट्रिगर स्विच। इन दोनों चीज़ों को इस्तेमाल करके इसको हम ऑपरेट करते हैं। देन मोटर इज हैविंग ऑफ 2 पोल्स, this is having of 2 poles, so this is required 1 kilowatt hour of current and 125 voltage is required, is about 125 volt, and 3 phase AC supply which requires a 3 phase AC supplies, right? A double stage reduction gearbox, it's a gearbox। हम सारे जितने मशीनरीज होते हैं वो सारे के सारी चीज़ें एक गियर बॉक्स के थ्रू ही ऑपरेट किया जाता है, ठीक है। तो इसलिए इसमें जो गियर बॉक्स लगा हुआ रहता है विच यूटिलाइज द मशीन टू ड्रिल इन कोल। तो गियर बॉक्स को हम चेंज करके हम कोल में इसको ड्रिल करने के लिए यूज़ कर सकते हैं, और दूसरी तरफ स्टोन में भी इसको डिफरेंट ऑफ हार्डनेस में, मतलब जो हम डिफरेंट कैटेगराइज करते हैं कि कौन सा ज़्यादा हार्ड है, कौन सा ज़्यादा सॉफ्ट है, उसके जो कैटेगराइज्ड होते हैं। तो इस गियर बॉक्स को इस्तेमाल करके हम डिफरेंट हार्डनेस के थ्रू हम ड्रिल कर पाते हैं।
There is a changeable gearbox is provided. Changeable gear pairs is provided which helps to change the speed. ये क्या करता है ना, स्पीड तरह तरह के स्पीड प्रोवाइड करता है, जैसे कि RPM अबाउट 600, 500 एंड 430 which is डिपेंड्स अपॉन द गियर बॉक्स. ये सारे के सारे जो स्पीड्स होता है वो डिपेंड करता है कि किस तरह का गियर पैर लगा हुआ रहता है. देन कम्स द सप्लाई, जो पावर उसको सप्लाई दिया जाता है, सप्लाई किया जाता है उसको बेसिकली 6.5 मीटर 6.5 mm² का उसका रहता है एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन विच इज़ अ 5 कोर ट्रेलिंग केबल. तो ख़ास तौर पर ये जो ट्रेलिंग केबल रहता है ना वो एक आर्मर्ड केबल रहता है. आर्मर्ड केबल मीन्स आप वायरिंग के चैप्टर में सीखोगे तो हमारा जो वायरिंग पार्ट में हमारा केबल तरह तरह के केबल्स होते हैं, तो ये बेसिकली हमारा 5 कोर ट्रेलिंग केबल है. देन कम्स द क्लोजर सर्किट. उसके अंदर एक क्लोजर सर्किट रहता है जो कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिकली ऑपरेट्स होता है. जो एक सर्किट बोर्ड तो रहेगा ना इसको ऑपरेट करने के लिए, तो वो सर्किट बोर्ड जो रहता है इसके अंदर मोटर के अंदर वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिकली ऑपरेट होता है. सो खास तौर पर इस ड्रिल मशीन को 100 मीटर लेंथ ऑफ पावर केबल के माध्यम से 550 वोल्ट सप्लाई दिया जाता है, जो कि स्टेप डाउन करके उसको 110 वोल्ट करवाने के बाद उसको हम ड्रिल मशीन को ऑपरेट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है. सो ये जो सारे के सारे मैंने पॉइंट्स यहाँ पे डिस्कस किया मैंने, तो इन सारे के सारे एक एक शॉर्ट क्वेश्चन के हिसाब से आ सकते हैं. तो आपके नोट्स के लिए ये था आपका नोट्स, और उसके ज़्यादा एक्सप्लेनेशन के लिए आप यहाँ पे इमेजेस वगैरह से आप मतलब फास्ट फॉरवर्ड करके इमेजेस को आप देख के आप खुद ही आसानी से समझ सकते हो. तो दिस आर द कंस्ट्रक्शनल फीचर्स ऑफ इलेक्ट्रिकल कोल्ड ड्रिल. तो आज सिर्फ इतना ही डिस्कस करते हैं, आप इसको अच्छे से याद कर लो. हमारे नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस करेंगे कि अबाउट द ड्रिल रॉड्स एंड ड्रिल बिट्स. तो तब तक के लिए आप सभी पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए. बाय बाय, टेक केयर.